अगर खांसी आदि है तो काली मिर्च का थोड़ा सा चूर्ण, जरा सा नींबू का रस, थोड़ा सा नमक मिला के चाटे अथवा संत कृपा चाटे तो खांसी आदि कफ आदि पिघल जाएगा। थोड़े छोटे छोटे ट्यूमर के कण भी पिघल जाएंगे। काला नमक चूसने से भी फायदा होता है। सूर्य भेदी प्राणायाम करने से, अदरक का रस और शहद चाटने से, सौंठ चुटकी भर डाल के 1 लीटर पानी को 1.25 लीटर कर लो, वो पानी पियो तो वो भी कफ भी नाश करेगा, वायु भी नाश करेगा।